हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में दर्दनाक हादसा, यात्रियों से भरी बस पर गिरा पहाड़ का टुकड़ा, 18 लोगों की मौत, कई जख्मी। बिहार में सीट बंटवारे पर बैठकों का दौर जारी, चिराग पासवान के साथ बीजेपी प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान की बैठक, तेजस्वी यादव से मिले महागठबंधन के नेता। कफ सिरप से अब तक 24 बच्चों की मौत, मध्य प्रदेश में 21 और राजस्थान में 3 बच्चों की जान गई, केंद्र के आदेश के बाद एक्शन में प्रशासन। पीएम मोदी ने रूस के राष्ट्रपति पुतिन को फोन पर जन्मदिन की बधाई दी, कहा आपके स्वागत के लिए भारत तैयार, आपसी रिश्तों को मजबूत बनाने पर जोर दिया। दिल्ली एनसीआर में बारिश का ब्रेक, गुरुग्राम में दिल्ली जयपुर हाईवे पर लगा कई किलोमीटर लंबा जाम, घंटों जाम में फंसे रहे लोग। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।